भाई ये चेकआउट करो, ये अपने पनीर के पीसेस रहते हैं। अरे भाई इतने बड़े बड़े। और ये डिप कुलचा हो गया। और ये अपना डिप कुलचा। हाँ, आपको कॉम्बो खिलाते हैं, चावल कुलचा, पनीर, राजमा, चने, मतलब सारे जायका एक ही में। सारा। तो भाई ये चेकआउट करो, ये अपना कॉम्बो लग रहा है। ये आगे हमारे सबसे पहले अपने राइस आगे भाई ये चेकआउट करो, यहाँ पे अपना भीगा कुलचा आने वाला है। कुलचा। और ये आ गया हमारा पनीर का पीस। अरे भाई साहब ये देखो पनीर का पीस भी आ गया। ये आ गया राजमा, ठीक है। और ये अपने चने। ये आ गया तड़का, या रोगन बोल दो, तड़का बोल दो। बिल्कुल। ये आ गई चटनी, अनारदाने की चटनी। चटनी। ऊपर से आगे प्याज। ये आपका कॉम्बो तो तैयार है। ये